مركز العلوم والحكم للدعوة والإرشاد. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود إلى آخر الآية. تمام قسم کی تعریفیں و بڑائی و کبریائی و عظمت اللہ رب العزت کے لیے ہے جو ہمارا حقیقی مالک ہے, حقیقی خالق ہے, حقیقی مدبر ہے. لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہو سرور کائنات فخر موجودات احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر, جنہیں اللہ تعالیٰ نے سارے کائنات کے لیے رحمت بنا کر مبعوث کیا. میں اللہ رب العزت سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جس طرح ہمیں اس مبارک مجلس میں جمع کیا ہے, ان مبارک چہروں کے ساتھ, ان مبارک موضوعات کے ساتھ, اسی طرح ہمیں جنات الفردوس میں جمع کریں. آمین یا رب العالمین. میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہماری عبادتیں, ہمارے ذکر و اذکار, ہماری محنتوں کو قبول فرمائے. اللہ تعالی ہماری گردنوں کو ان کی گردنوں میں شمار کر دے جنہیں اللہ تعالی رمضان کے ان ایام میں, ان راتوں میں جہنم سے رہا کرتا ہے. آمین یا رب العالمین. کل کی مجلس میں ہم نے محمد بن عبد الکریم الخطابی کے تعلق سے سنا. آج ہم انشاءاللہ ایک عظیم صحابی کے تعلق سے سننے والے ہیں. اس سے پہلے کہ یہ صحابی کے واقعات ہم دیکھیں, اور یہ صحابی میرے دوستوں بہت اہمیت والے ہیں, جن کا نام ہے حذیفہ ابن الیمان. حذیفہ ابن الیمان عظیم صحابی ہیں. جیسے ہی یہ صحابی کا ذکر آتا ہے, مسلمانوں کے ذہن میں یہ بات تازہ ہو جاتی ہے کہ یہ وہ صحابی ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سیکرٹس جانتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں تمام پوشیدہ باتیں, خاص باتیں, راز کی باتیں انہیں بتایا کرتے تھے. اسی لیے یہ صاحب سر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لقب سے مشہور ہوئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رازوں کو جاننے والے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں بہت چاہتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت قریب ہوا کرتے تھے میرے دوستو. بلکہ سمجھیے کہ بلال رضی اللہ عنہ کے بعد اگر کوئی خاص پیے اگر تھا انصار میں سے, وہ تھے میرے دوستوں حذیفہ ابن الیمان رضی اللہ عنہ. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت سارے خاص خاص کام کیا کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں کئی مرتبہ استعمال کیے. میں پیچھے جو لوگ ہیں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ ایک بیٹھ جائیں, اگر ان کا من سننا نہیں چاہتا ہے تو پھر ان کی مرضی ہے. ٹھیک ہے, تو بتا یہ رہا تھا میں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں خاص خاص جگہوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں استعمال کیا. ایک خاص جگہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے استعمال کیا, وہ کافی کٹھن موقع تھا, جنگ احزاب کا موقع تھا. ہم جانتے ہیں سیرت کی کتابوں میں جنگ احزاب ایک ایسا جنگ ہے جو بڑی ہی دشواریاں اور سختیوں کے درمیان لڑی گئی, لیکن اللہ کا کرم ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے ایک آندھی بیچ کر اس لڑائی کو ختم کر دیا. جبکہ سارے عرب کے جتنے بھی قبائل تھے, جتنے بھی مشرکین تھے, سب جمع ہو کے مسلمانوں پر ٹوٹ پڑنا چاہتے تھے. اسی لیے میرے دوستوں اس جنگ کو جنگ احزاب کہا جاتا ہے.
جنگ احزاب کا معنی حزب کی جمع آتی احزاب, حزب کہتے ہیں پارٹی کو, حزب کہتے ہیں پارٹی کو, جسے قرآن میں بھی لفظ استعمال ہوا ہے الا ان حزب اللہ ہم الغالبون. لوگوں جان رکھو کہ اللہ ہی کی پارٹی جیتنے والی ہے. بہت سارے پارٹیاں ہیں, بہت ساری تنظیمیں ہیں, بہت ساری جماعتیں ہیں, بہت سارے قبائل ہیں, لیکن یاد رکھ لیں غلابت جیت صرف اسی پارٹی کو ہے جو اللہ کی ہے. تو لفظ حزب میرے دوستو قرآن میں استعمال ہوا, اسی کی جمع آتی ہے احزاب, اسی کی جمع آتی ہے احزاب. تو اس لڑائی کو احزاب اس وجہ سے کہا گیا, پورے پارٹیاں مختلف لوگ جمع ہو کے حملہ آور ہوئے مسلمانوں پر. اس لڑائی میں میرے دوستو مسلمان تھے مدینے کے اندر, لیکن مسلمانوں کو دو بڑے بڑے خطرے تھے. ایک, مشرکین بہت بڑی تعداد میں آ رہے ہیں. نمبر دو, بستی کے اندر جو منافقین ہیں ان لوگوں نے تو ناک میں دم کر رکھا ہے, خاص طور پر بنو قریظہ جو مدینے میں ہیں ساتھ ہیں مسلمانوں کے, لیکن در پردہ پیچھے سے مشرکین سے ان کے تعلقات ہیں. یہ لکھ لکھ کر خبریں پہنچاتے ہیں, ایک طرف مشرکین دوسرے طرف مسلمان, ایک طرف مشرکین دوسرے طرف منافقین, اور دوسرے طرف یہود نصارہ, ان کی تعداد مدینے کے اندر, اور بیچ میں مسلمان ہیں. اب یہ ادھر حملہ کریں, مسلمان لڑنے کے لیے جائیں تو بستیوں میں اگر یہ حملہ کرتے ہیں تو ہوگا کیا؟ تو ایک پریشانی تھی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کھائی جا رہی تھی. اسی لیے آپ سیرت کی کتابوں میں دیکھیں گے مورخین یہ کہتے ہیں جب لڑائی ہونے کو آئی, ان قریب تھے کہ یہ احزاب ٹوٹ پڑتے, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس رات بہت بے قرار تھے, کبھی لیٹتے, کبھی چہرے میں کپڑا ڈالتے, کبھی چہرے میں کپڑا اٹھاتے, کبھی پانی چہرے میں ڈالتے, کبھی ادھر لیٹ رہے ہیں, کبھی ادھر لیٹ رہے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کافی بے قرار ہیں اس لڑائی میں, لیکن اللہ کا کرنا یہ ہوا, ایک صحابی آئے جو مسلمان ہوئے اس وقت, جن کا نام تھا نعیم بن مسعود, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں استعمال کیا, اور استعمال کرنے کے بعد حالات بدل گئے, آندھی آئی اور اندر کے مسائل بھی ختم ہو گئے, اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو بڑی آسانی سے جیت دے دی. تو یہ لڑائی جب شروع ہو رہی تھی میرے دوستو, نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو لشکر مکہ سے آیا تھا جس کے ساتھ بڑی تعداد ہے, یہ آ کر مدینے کے باہر پڑاؤ ڈالتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے ہیں کہ یہ کوئی صحابی نکلے جا کر پورے اخبار لے کر آئیں کہ پڑاؤ میں کتنی تعداد ہے, کون کون لوگ لڑائی میں آئے ہیں, کیسے قسم کے اسلحہ ہیں, ان کا پروگرام کیا ہے. یہ جاننے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے کہ ایک صحابی یہ کارنامہ انجام دے. تو صحابہ جمع ہو گئے تھے, مجلس تھی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ٹہر کر کہتے ہیں صحابہ میں سے کوئی ہے جو آگے جا کے مجھے مشرکین کے اخبار لا کر دے سکتے ہیں, کوئی اس کے لیے تیار ہے؟ میرے دوستوں وہ رات بڑی سرد رات تھی, سردی چھائی ہوئی تھی, اور صحابہ سردی کی وجہ سے کٹ کٹا رہے تھے, ہل رہے تھے. سردی کی رات, آدھی رات, اور اس کے بعد جانا کہاں ہے؟ مشرکین کے پڑاؤ میں جانا ہے, اور کرنا کیا ہے؟ اخبار جمع کرنا ہے. اگر کہیں پھنس جائیں تو آدمی کی چندی بوٹی باقی نہیں رہے گی, سب کو ختم کر دیا جائے گا, کوئی بچ کر واپس نہیں آ سکتا. تو بڑا ہی کٹھن کام تھا میرے دوستو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ٹھہر کر پوچھ رہے ہیں ہے کوئی ایک کام کرنے کے لیے, لیکن پہلی مرتبہ سیرت میں یہ بات دیکھنے کو مل رہی ہے کہ کوئی ایک کام کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. سب چاہتے ہیں کہ اگر میرا بھائی اس کر لے تو کتنا اچھا ہوگا, ہے نا, سب پیچھے ہٹ رہے ہیں, کیونکہ کام سب سے پہلے سب سے مشکل کام تھا, اور دوسرا ایک قسم کا کام جو نیا تھا, ایک قسم کی جاسوسیت تھی جسے کرنا ہے, اور اس کے بعد تیسرا مسئلہ سرد رات, اتنی ٹھنڈک ہو رہی ہے کہ وہ بیٹھ نہیں پا رہے ہیں. ایسی صورت میں صحرا میں سفر کرتے ہوئے مدینے کے باہر نکلیں, پہاڑیوں کے پاس جائیں اور مشرکین سے سر جوڑ کر بیٹھیں اور اخبار لے کر آئیں, کافی مشکل ٹاسک تھا میرے دوستو. اسی لیے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم بار بار پوچھ رہے تھے تو صحابہ ایک دوسرے کو تاک رہے تھے, کوئی اس چیز کے لیے تیار نہیں ہو رہا ہے, چاہتا ہے کہ میرا بھائی اس کام کو کر دے. سب خاموش ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو مرتبہ پکارا, تین مرتبہ پکارا, جب کوئی اس کے لیے تیار نہیں تو اب کسی کو تعین کرنا ضروری ہے نا, کام ہونا چاہیے, اب کسی کو اب یہ کام کرنا ہی ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظریں میرے دوستو حذیفہ بن یمان پر ٹہرتی ہے, کیونکہ حذیفہ بن یمان خاص آدمی تھے,
और खास बातें रखते थे, तो ये खास काम उन्हीं को करना है। ऐसे अखबार लाना है जो किसी और को सुनाना नहीं है, सीधे आके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सुनाना है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो अखबार के बुनियाद पर फैसला उठाने वाले हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं हुज़ैफा उठो, ऐ हुज़ैफा उठो, आपको ये काम करना है। हुज़ैफा रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि जब मैं उठा तो मेरा आलम यह था कि मैं सर्दी में डूबा हुआ था और सख्त सर्दी हो रही थी, ठंडी हो रही थी, ये किस्म का बुखार मेरे जिस्म में चढ़ा हुआ था, बेकरारी का आलम था। मैं कभी भी नहीं सोचा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये जिम्मेदारी मुझे देंगे। मैं ये समझ रहा था कि हो सकता है उमर बिन खत्ताब को बुलाएं या फिर अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु को बुलाएं या फिर दूसरे सहाबा को बुलाएं, लेकिन मेरे ख्वाब में, होश और हवास में बात नहीं थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इख्तियार मुझ पर आकर रुकेगा। लेकिन हुक्म हो गया उठ, हुज़ैफा बिन यमान उठकर खड़े हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जाओ, जाकर अखबार लेकर आओ। हुज़ैफा बिन यमान ने कहा अल्लाह के रसूल बहुत बुखार है, सर्दी हो रही है अल्लाह के रसूल। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जाओ, तुम्हें कोई सर्दी नहीं होगी, जाओ गर्मी में जाओगे, गर्मी में वापस आओगे। तो हुज़ैफा बिन यमान ने देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतनी गारंटी दे रहे हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात है, तो हुज़ैफा बिन यमान कहते हैं कि मैं उठकर खड़ा हो गया और सीधे चुपके चुपके बड़ी मुश्किल के साथ मुशरिकीन के वो डेरे में पहुंचा। हुज़ैफा बिन यमान कहते हैं कि जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तुम जाओगे गर्मी में और आओगे गर्मी में, जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक गारंटी सुनना था, मेरा जिस्म तरोताजा हो गया, बुखार जो थी चली गई, अब कोई ठंडक महसूस नहीं कर रहा हूं, अब कोई ठंडक महसूस नहीं कर रहा हूं। तो हुज़ैफा बिन यमान कहते हैं कि कोई ठंडी की बात नहीं, अब मैं बड़े आराम से हूं, चैन और सुकून से आगे बढ़ रहा हूं और जाके पड़ाव में दाखिल हो गया। तो मेरे दोस्तों, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस अंदाज से हुज़ैफा बिन यमान को चुने, इससे हुज़ैफा बिन यमान का मर्तबा, उनका मनसब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कितना मालूम था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कितने करीब थे। मेरे दोस्तों, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा जो थे, एक एक आदमी किसी ना किसी मैदान का माहिर है। अभी आप देखेंगे इंशाल्लाह आने वाली मजालिस में, बास सहाबा को अल्लाह ने बास खूबियां दे रखी थी, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कहते थे कि फुला मसला है तो फुला सहाबी के पास चले जाओ, हलाल व हराम पूछना है, फिकही मसाइल जानना है, कहां जाओ, मुआज़ बिन जबल के पास चले जाओ, अगर मसला मीरास का है, इनहेरिटेंस का है, तो किसे पूछना है, जाओ जैद बिन साबित के पास चले जाओ, अगर कुरान की तिलावत जानना है, कुरान में माहिर बनना है, जाओ उबै बिन काब के पास, जाओ अब्दुल्ला बिन मसूद के पास, अगर जंगी मामला जानना है, जंजू स्ट्रैटेजीज जानना है, तो जाओ मोहम्मद बिन मसलमा के पास, अगर आपको जो है हर फन में माहिर चाहिए तो है आपके पास खुलफा राशिदीन, जाओ अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के पास, जाओ उमर बिन खत्ताब के पास, जाओ उस्मान बिन रज़ियल्लाहु अन्हु बिन अफ़्फ़ान के पास, अली बिन अबी तालिब के पास जाओ। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब जो थे मेरे दोस्तों, हर मैदान में बाज लोग माहिर थे और बाज लोग उनका खास मैदान होता था जिसमें उन्हें गैर मामूली महारत होती थी। ज़ैद बिन साबित के रज़ियल्लाहु अन्हु के ताल्लुक से आता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ैद बिन साबित से कहा कि देखो, यहूदियों के पास से बहुत सारे खतूत आते हैं, अब वो लिखते हैं तो इबरी जबान में लिखते हैं, तो मुझे एक ऐसा आदमी चाहिए, ऐसा मुशीर चाहिए जो इबरानी जबान पढ़कर सुनाए, मुझे यहूदियों पर भरोसा नहीं है, वो अल्लाह के कलाम को उंगली रखकर पढ़ने वाले, मैं अगर खत दूं तो उसमें जरूर खलल पैदा करेंगे, है ना, ये ऐसे लोग हैं जो खुजाना ज्यादा जानते हैं, है ना, मामले में खुजाना और परेशान करना बहुत जानते हैं, इनके पास खुतूत पहुंचाऊं भरोसा नहीं। ए ज़ैद बिन साबित, जाओ जाकर इबरानी जबान सीखो, जाकर इबरानी जबान सीखो। ज़ैद बिन साबित ऐसे सहाबी हैं, अंसारी सहाबी हैं, अरबी जबान में माहिर हैं, लेकिन इबरानी जबान से वाकिफ नहीं थे, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, हुक्म है, तो फौरन उठते हैं और सिर्फ मेरे दोस्तों 15 दिन के अंदर मुकम्मल महारत हासिल कर लेते हैं। 15 दिन के अंदर इतनी महारत आ जाती है कि इबरी जबान को पढ़ते हैं और पढ़कर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तर्जुमा सुनाते हैं। तो एक जबान में 15 दिन में महारत हासिल करना आज के एतबार से नामुमकिनात में से है, इम्पॉसिबिलिटीज में से है।
मुमकिन नहीं, मुस्तहिलात में से है, हो नहीं सकता। लेकिन अल्लाह ताला ने इन्हें ऐसा जहन, ऐसे चाको चौबंद, ऐसे चौकन्ना साहबी थे कि 15 दिन में महारत हासिल कर लेते हैं और उसके बाद जितने भी खतूत आए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पढ़ पढ़ कर सुनाते हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ैद बिन साबित की इस हरकत से बहुत खुश होते हैं। इसीलिए जब कुरान जमा करने का मसला आया, कुरान जमा करना है बहुत बड़ा टास्क है, जितने 6000 से ज्यादा आयतें हैं, सबसे पहले उन आयतों का हाफिज होना चाहिए, इन आयतों में नासिख मनसूख है, इन आयतों में बास की तिलावत नहीं होती है, तो कुरान एक बहुत बड़ा टास्क था मेरे दोस्तों। उमर अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह उनके जमाने में जब इसे जोड़ने का मामला आया तो सब ने इत्तफाकन कहा कि ये काम सिर्फ ज़ैद बिन साबित कर सकते हैं। तो ये कार्य अजीम, ये बहुत बड़ा प्रोजेक्ट मेरे दोस्तों ज़ैद बिन साबित करते हैं रज़ियल्लाहु अन्हु, और ये मदीने में बैठकर मस्जिद में बैठकर तमाम कुरान के नुस्खों को जमाते हैं, तिलावतों को जमाते हैं, लहजों को जमाते हैं और उसके बाद किताब की शक्ल देते हैं। ये जो कुरान हमारे पास है मेरे दोस्तों, याद रख लीजिए, ज़ैद बिन साबित का अतिया है। आप जितना भी पढ़ेंगे हर आयत, उसका सवाब ज़ैद बिन साबित के अकाउंट में गिरता रहेगा मेरे दोस्तों क़यामत तक के लिए। कितना बड़ा काम देखिए, कुरान को किताब की शक्ल देने वाले यही सहाबी थे मेरे दोस्तों। तो इसे आप तसव्वुर कर सकते हैं कि कितने ज़हीन थे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा हर माहिर में फन थे, हर फन के माहिर थे, और जब भी आप साहब संग को जरूरत पड़ती फौरन अपनी खिदमत पेश करते मेरे दोस्तों। तो सहाबा ऐसे ही हुआ करते थे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ये जो मजमुआ मिला, ये जो ग्रुप मिली, इसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद कभी कभार खुशी में आकर कहते कि मैं बहुत ही महजूस आदमी हूं, मैं बहुत ही नसीबा वाला हूं कि मुझे ऐसे सहाबा मिले। वरना इससे पहले अनबिया, इससे पहले जो रसूल थे, उनका माजरा आम तौर पर यह होता कि उनके असहाब उनके साथ धोखा करते, असहाब पुख्ते नहीं मिलते। लेकिन ये उम्मत की खूबी है कि ये उम्मत के नबी के लिए ऐसे असहाब मिले जो उम्दा थे मेरे दोस्तों, उम्दा थे। बहरहाल मैं ये बता रहा था, हुज़ैफ़ा बिन यमान कहते हैं, मैं जब निकला तो मेरे जिस्म में गर्मी शुरू हो गई और मैं चुपके से सीधे जाके डेरे में बैठ गया। अब डेरा क्या है, चारों तरफ तारीकी है, बीच में आग रखी हुई है, सब आग से सेका ले रहे हैं, पता नहीं बाजू कौन कौन बैठे हैं। हुज़ैफ़ा बिन यमान बैठ जाते हैं, बैठकर उनकी बातें सुनते हैं, सब आपस में गुफ्तगू कर रहे हैं। और उसके बाद जब पलट कर देखे तो इनके होश हवास खत्म हो गए, बाजू उनके अबू सुफियान जो लश्कर का सरदार था, अबू सुफियान लश्कर का सरदार, बाजू तशरीफ फरमा है। हुज़ैफ़ा बिन यमान पलट कर देखते हैं थोड़ी देर के लिए, उनका कलेजा मुंह को आकर वापस जाता है कि भाई किसके बाजू बैठ गया हूं। लेकिन देखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी और बदर और उहद और उसके बाद की लड़ाइयां ये साहब से हुई, यही है कंसर्न पर्सन, यही है रिसोर्स पर्सन, इनके बाजू में बैठा हुआ हूं। और दिल में आया के क्या है, दिल में कि चाक को निकालो और डाल दूं, मामला खत्म हो जाए, बहुत दिनों से मामला पेंडिंग है, अब खत्म कर दूं, मैं मर जाऊं तो सही मर जाऊं, एक सरदार को तो खत्म कर दिया, इनके पैर हिल जाएंगे, कल मैदान में टिक नहीं पाएंगे, और चाहते थे ये। लेकिन मेरे दोस्तों सहाबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अपने इमोशंस कंट्रोल में रखते हैं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर अमल करते हैं। ये बहुत अहम नुक्ता है सहाबा के अंदर। आज भी सरदारों के साथ उनके मुशीरीन होते हैं, लेकिन सरदार एक हुक्म देते हैं, उनके मुशीर जाके 10 काम करके आते हैं, पूछे भाई ये नहीं तो वो भी कर रहा हूं, तुम्हें मान लेंगे, मुझे मालूम था जी, पूरा औंधा करके वापस आते, इनके कहा गया कि भाई ग्लास उठाओ इधर रखो, उधर गए देखे सामने दुश्मन है, पानी ठाके मार दिए और उसके बाद ग्लास इधर रख दिए, पूछा गया तो दुश्मन ही था तुम्हें मालूम, बोले दुश्मन ही तुम्हें ना सीखा हमने दुश्मन बोल को, उन्हें दिखा मार डाला भाई। ये यहीं पर गलती होती है मेरे दोस्तों, यहीं पर बड़ी बड़ी जमातें बर्बाद होकर चले जाती हैं, यहीं पर काम मुकम्मल नहीं होते, यहीं पर हदफ अचीव नहीं किया जा सकता, गोल्स रिसीव नहीं कर सकते। ऐसे लोगों को चाहिए जो हुक्म पर अमल करे, हुक्म पर अमल करे। इसका मतलब ये नहीं कि लकीर के फकीर थे, नहीं, जैसे बाज लोग कहते हैं क्या भाई आप लकीर के फकीर, समझ में नहीं आता आपको, वो दूसरे मामलात में, अगर आपको अमीर हुक्म दे, अगर आपको अमीर हुक्म दे तो याद रख लीजिए उतना ही करना है जितना हुक्म हुआ है। और देखिए हुज़ैफ़ा बिन यमान कहते हैं कि मेरे पास खंजर तैयार था, बाजू साहब की कमर दिख रही है और उधर उतारने में कोई मामला नहीं, सीधा उतार दो मामला तमाम, और दिल भी यही कहता है और पुरानी दुश्मनी भी यही कहती है, जज्बात उमंडा है, लेकिन नहीं, हुक्म यह है कि खामोश रहें, सिर्फ खबर लाएं बस,
आपको हुक्म हुआ जाओ सुनो लेकर आओ बस, आप अपने जज्बात अपनी दुश्मनी इस्लाम की मोहब्बत सब किनारे रखो, हुक्म हुआ ना यही करना है बस यही कीजिए। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म इनके सामने आया और खामोश रह गए, इनके जज्बात को उन्होंने ढालिया। और बाजू अबू सुफियान इतने में सवाल ये करता है कि बहुत सारे मिलकर बैठे हैं, कहीं इसमें जासूस तो नहीं है कोई? जो बात इनके दिल में थी उसने अबू सुफियान ने कह दी। अबू सुफियान ने कहा कि अब सब बैठे हैं, इसमें हो सकता है कोई जासूस हो, अखबार सुनने के लिए आया हो, और मोहम्मद के असहाब जानते हैं वो जान में, हो सकता मैं किसी को भेजूं जाएगा नहीं, लेकिन उनमें से एक आदमी आना आयन मुमकिन है, वो लोग मौत से नहीं डरते। शहादत है मतलूब मकसूद मोमिन, ना माल गनीमत ना किश्वर कुशाई, माल गनीमत के लिए नहीं लड़ रहे हो तुम लोग, आए हो माल के लिए नहीं, वो लोग जान देने के लिए आए है ना, पुर असरार बंदे हैं, बहुत अच्छे लोग हैं, जानता है अबू सुफियान। इसलिए फौरन कहता है कि अगर कोई जासूस हो बेहतर यह है कि सब अपना अपना तारुफ करा लें, सब सेल्फ इंट्रोडक्शन दे दें। अबू हुदैफा बिन यमान इतने होशियार आदमी, देखिए पलट कर एक दूसरे आदमी से, तुम कौन हो जी, तुम कौन हो, पलट के जो है उनके पास एक इस तरफ एक आदमी बैठा था, पलट कर पूछे तुम कौन हो जी, वो आदमी दबके बोलता है कि मैं फलां कबीले का हूं, बोले अच्छा ठीक है, बोले अच्छा ठीक है तुम यहां से हो, अच्छा अच्छा अच्छी बात। तो इस तरीके से मेरे दोस्तों उस मजलिस में बैठे रहते, पूरे अखबार जमा करते, और उसके बाद सीधे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मजलिस में पहुंचते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सीधे जाके, मैं क्या दिया मालूम, मैं कैसे कैसे अखबार लाया मालूम, सबके सामने नहीं, गए सीधे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पूरी तफसील सुनाए कि अबू सुफियान आया है, फलां फलां सरदार जमा हुए हैं, मुख्तलिफ कबाइल जमा हुए हैं, ये कबीला भी आया है, फलां कबीला भी आया है, उनकी इतनी तादाद है और वो इतने असलहा लाए हैं, उनके इतने ऊंट हैं, रोजाना इतने ऊंट काटी जाती हैं, और ये उनके गिजा हैं, फलां जगह पड़ाव डाले हैं, कल इनका ये प्रोग्राम है, सिर्फ एक मजलिस में बैठे पूरा मुकम्मल सेट लाके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दे दिया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरा समझ गए और कल जब मैदान में उतरेंगे पूरे अखबार के साथ उतरेंगे मेरे दोस्तों। तो इसे मालूम हुआ हुदैफा बिन यमान रज़ियल्लाहु अन्हु का मर्तबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कितना था, ये वाक्य से अच्छी तरीके से मालूम हो जाता है। और जैसे ये सहाबी का नाम आया तो हमको राज की बातें याद आ जाती हैं, जासूसियत याद आ जाती है। और मेरे दोस्त ये जो जासूसियत है ये सारी दुनिया को परेशान करी हुई है। कल मैंने आपके सामने एक रशियन है ना, रशियन ऑफिसर अफसर के ताल्लुक से बताया। ये ऑफिसर का नाम है मेरे दोस्तों अलेक्जेंडर लेटविनिनको, अलेक्जेंडर लेटविनिनको ये रशियन था और ओहदे में बहुत बड़े ओहदे में था। इसके जो बैचेस, इसके जो अचीवमेंट्स आप देखेंगे तो कई पेजेस में जाते हैं, बहुत बड़ा अफसर था, बहुत सारे इसने कारनामे कर दिखाए, रशियन गवर्नमेंट इनसे बहुत खुश थी। 1998 में एक वाकया पेश आता है जिसके जद में 300 से ज्यादा मुसलमान या गैर मुसलमान मार दिए जाते हैं। जैसे ही वाकया खत्म हुआ हुकूमत ने अलल ऐलान कहा कि ये करने वाले चचनिया के मुसलमान हैं और वो ज्यादा टेररिस्ट बनते हुए जा रहे हैं, उन्हें रोकना चाहिए। तो एक ऐसा प्रेसिडेंट जरूरत है जो ज्यादा मजबूत हो। तो उसके बाद इलेक्शन हुए और इस इलेक्शन में मेरे दोस्तों व्लादिमीर पुतिन इख्तियार किया जाता है और वो हुकूमत में बैठता है। तो ये जो अलेक्जेंडर लेटविनिनको जो थे वो उस वक्त बड़े जिम्मेदार थे, और जब ये जो हादिसात पेश हो रहे थे इसकी तहकीक में लगते हैं और इन्हें जिम्मेदारी दी जाती है और इन्हें कहा जाता है कि फलां इलाके में जाएं और बाकायदा उधर बाज लोगों को खून करें। ये प्रोफेशनल किलर थे, प्रोफेशनल असासिन थे हुकूमत की तरफ से, और बहुत जबरदस्त ट्रेंड आदमी थे, बहुत जबरदस्त ट्रेंड आदमी थे। ये कहते हैं कि मुझे कहा गया कि जाएं उस जगह और एक मशहूर आदमी को कत्ल किया जाए, मशहूर आदमी को कत्ल किया जाए, और कत्ल करने के बाद दूसरे दिन मीडिया में यह लिखा जाए, यह कहा जाए कि करने वाला फुला मुसलमान है, यह करने वाला फुला मुसलमान है, फुला मुसलमान ग्रुप पर यह तोहमत लगानी चाहिए। इसके लिए पूरे ऑफिशियल्स तैयार हो गए और पूरे ऑफिशियल प्रोसेस तैयार है। अभी लेटविनिन को कहते हैं कि मैं ताज्जुब में पड़ गया कि यह क्या हो रहा है। रशियन गवर्नमेंट कई सदियों से कहती है कि हमारे बस्ती में टेररिज्म हो रहा है, इधर उधर बम फाड़े जा रहे हैं, फोड़े जा रहे हैं, और ये फोड़ने वाले यही चचनिया के मुसलमान हैं, ये करने वाले मुसलमान हैं। हर बार मुसलमानों पर तोहमत दी जा रही है।
अब मैं ये देख रहा हूं कि मुझे हुक्म हो रहा है कि मैं फलां जगह जाऊं और फितना करूं और बाकायदा ये तोहमत उन लोगों पर डालूं, तो लेट विनिन को कहते हैं कि मुझे बहुत गुस्सा आया और मैं और मेरे कोलीग्स, मेरे जो साथी थे इस काम में, उन्हें मैं लिया जो मेरे मातहत काम कर रहे थे, जिनकी 5 की तादाद थी, हम सब 6 बैठे, प्रेस कॉन्फ्रेंस बाकायदा सबको बुलाया और पूरे मीडिया लोगों को बुलाया गया और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में बैठकर मेरे दोस्तों ये पूरी पोल खोल देते हैं, पूरी पोल खोल देते हैं और रशियन गवर्नमेंट के पूरे हकायक उठाकर बता देते हैं कि एक गवर्नमेंट है जो लोगों के अंदर लड़ाई डाल रही है, एक गवर्नमेंट है जो खुद फितना कर रही है और एक गवर्नमेंट के लोग हैं ओहदे में बैठने के लिए फितने बर्पा कर रहे हैं, ये कत्ल करते हैं, ये मुसलमान नहीं करते। प्रेस कॉन्फ्रेंस में मेरे दोस्तों ये अलल ऐलान 1999-98 के आसपास का वाकया है। उसके बाद जैसे प्रेस कॉन्फ्रेंस में यह हकायक उठाकर रखे, दूसरे दिन यह हुक्म हुआ कि लेट विनिन को और उसके साथियों को सबको अरेस्ट कर लिया जाए, और सबको अरेस्ट कर लिया जाता है और सबको आजाद दिया जाता है और सबके ओहदे, जो बड़े बड़े ओहदे थे, सब ओहदे उनसे छीन लिए जाते हैं। और उसके बाद एक मुद्दत के बाद, 6 महीने के बाद, अलेक्जेंडर लिटविनिन को यह कहकर छोड़ा जाता है कि याद रखो रशिया से बाहर नहीं जाओगे, रशिया के अंदर रहोगे, यह कहकर एक रिमोट प्लेस में, रिमोट जगह उन्हें जाके फेंक दिया जाता है। लेकिन आदमी जहीन आदमी है ना, जानते हैं कैसे कैसे करें। तो सिर्फ जैसे ही उन्हें छोड़ा गया और सिर्फ 1 हफ्ते की मुद्दत में रशियन गवर्नमेंट के आंखों में धूल झोंक कर ये साहब सीधे लंदन पहुंच जाते हैं, है ना। वो जानते हैं कि कहां जाएं, चोर जब भी बचते हैं कहां जाते हैं, एक दुबई जाएंगे या तो फिर लंदन जाएंगे। दो ऐसी सिटीज हैं जो हमेशा चोरों को दिलों से लगाती, चोर हो, एक बस्ती का क्रिमिनल हो, एक बस्ती से उन्हें भगा दिया गया हो, है ना, या फिर अच्छा भी आदमी हो, जो भी हो, अजाइलम देने के लिए एक दो सिटीज हमेशा मशहूर है। तो सीधे वो साहब लंदन पहुंच गए और लंदन में जाकर लंदन के एक प्रेस एजेंसी में काम करना शुरू करते हैं। और मेरे दोस्तों लंदन पहुंचे तो बहुत सारे सीक्रेट्स को इन्होंने जाहिर किया और बताया कि ये रशियन गवर्नमेंट है जो बच्चों को बेतहाशा मारती है, औरतों को मारती है और कत्ले आम करती है, खून बहाती है, खून बहाती है। और उसके बाद ये साहब एक अरबी जासूस का नाम जिक्र करते हैं जिसे सुनकर मेरे दोस्तों रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि ये आदमी जासूस है, ये आदमी जासूस हो सकता है। मेरे दोस्तों याद रख लिए, जितनी भी यहां पर जमातें नजर आती हैं, है ना, और सबसे मशहूर जमात, सबसे मशहूर तंजीम जिसे अलकायदा कहते हैं, जो सारी दुनिया में मशहूर है और मुसलमान अक्सर बेशतर समझते हैं कि यह बहुत अच्छी तंजीम है और ये तंजीम के बड़े अल्लाह के लिए लड़ रहे हैं, मेरे दोस्तों तारीख पर नजर रखनी चाहिए और तारीख पढ़नी चाहिए, मालूमात रखनी चाहिए। आम मुसलमान ये मालूमात से वाकिफ नहीं है तो मेरे दोस्तों बड़ी आसानी से शिकंजे जो रखे जाते हैं उसमें फंस जाते हैं, शिकंजे जो रखे जाते हैं फंस जाते हैं। तो जरूरी है कि ये जमात के ताल्लुक से चंद मालूमात जान ले। अलकायदा मेरे दोस्तों, जैसे अलकायदा का नाम आए आपके जहन में उसामा बिन लादन का नाम खुद ब खुद ताजा हो जाता है। ये अलकायदा क्या है, ये उसामा बिन लादन कौन है और अब्दुल्ला अज़्ज़ाम कौन है, अयमन अज़्ज़ावारी कौन है, जानना बहुत जरूरी है। आम मुसलमानों के सामने इस वजह से बात में पेश कर रहा हूं क्योंकि इसमें नसीहतें हैं, इबरतें हैं, और जान ले कि आप किससे मिल रहे हैं, किसके साथ बैठ रहे हैं, कौन आपको दीन सुना रहा है, किसका फतवा आप ले रहे हैं, कौन आपको शराह सुना रहा है, ये जानना बहुत जरूरी है मेरे दोस्तों। हमारे मुआशरे में हम देखते हैं किसी भी दाढ़ी टोपी वाले को देखे, उसने अगर 2-3 हदीसें सुना दी तो हमारा मुआशरा कहता है कि ये बहुत बड़े आलिम है, और उसके बाद ये साहब जासूस निकलते हैं, लोगों को जमा करते हैं, उनके जहनों को धोते हैं और उसके बाद गलत दहशत गर्दी सिखाते हैं, असलहा के काम सिखाते हैं। जब ये लोग ये काम करने के लिए तैयार होते हैं यही साहब सबको फंसा देते हैं। ऐसे बहुत सारे मिसालें मेरे दोस्त, बहुत सारी मिसालें हैं। एक मरतबा सऊदी अरब में एक खबर आई जब मैं था, खबर यह है कि एक साहब नौजवानों को जमा करते हैं और जैसे भी नौजवानों को जमा करते हैं समंदर में, दूसरे आम प्लेसेस में जमा करके उन्हें जज्बा चढ़ाते हैं, जिहाद का जज्बा, लड़ने का जज्बा। कहा जाता है क्या कर रहे हो तुम, तुम बस्तियों में सो रहे हो, देखो इराक में क्या हो रहा है, यहां क्या हो रहा है, ऐसी वैसी बातें करके आम नौजवानों को छेड़ा जाता है। मेरे दोस्तों जब ये नौजवान छिड़ गए, जज्बे में आ गए, नौजवान मेरे दोस्तों आमतौर पर जज्बे में आते हैं लेकिन सोचते नहीं, इल्म ना होने की वजह से, दर्क ना होने की वजह से हर आयरे गैरे को मान लेते हैं मेरे दोस्तों, और उसके बाद उन्हें भुगतनी पड़ती है। और जिसने
छिड़काया, जिसने छेड़ा वो कुछ भी भोगता नहीं है, वो धूल झोंक के निकल जाता है। तो हुआ ये कि साहब ने छेड़ा, नौजवानों को बोला कि फलां जगह हम जमा होंगे और जैसे ही जमा हो जाएंगे हम सब मिलके फलां बस्ती चले जाएंगे जहां लड़ाई हो रही है। और फौरन सब जमा हुए, रात के अंधेरी में जमा हुए, प्रोग्राम्स बनाए गए कि ऐसे जाएंगे वैसे जाएंगे। जब पूरे नौजवान जमा हो गए, ये साहब ने लोगों को जो जमा किया था बाकायदा पुलिस के साथ आके उधर उतरते हैं, कहते हैं कि साहब को अरेस्ट कर लो, ये साहब को अरेस्ट कर लो। ये ऐसे नौजवान मुआशरे में है जिनके पास जज्बा ज्यादा है, इसीलिए आपके पास कोई आकर कहे कि भाई जिहाद जिहाद पर करना है, फलां चीज पर करना है, तो आप हरगिज उसकी बात मत सुनिए। इसीलिए अहले इल्म की तरफ रुजू कीजिए, इल्म वालों की तरफ रुजू कीजिए, जिन्हें आप जानते हैं, जिनकी जिंदगी आपके सामने है, जिनका इल्म मोतबर है, दलील के साथ इल्म पेश करते हैं और जहन और सोच रखते हैं। इनके फतवे के लिए हर आदमी के पीछे ना जाएं। मुआशरे में बहुत सारे ऐसे हैं मेरे दोस्तों, हो सकता है कि हुकूमत का खेल हो सकता है कि जहन उनका फिरा हो सकता है कि गलत बात समझ रखे हो और चाहते हैं कि सबको बनाते फिरें। याद रख लीजिए मेरे दोस्तों, ये बेवकूफ किस्म के लोग हैं, कम जहन लोग हैं, कम इल्म के लोग हैं, नहीं समझते क्या हो रहा है। होशियार रहिए, कोई आदमी आपके सामने आके कुछ कहे तो अच्छी बातें तो ले लीजिए, ऐसी वैसी बातें करके अगर आपको भड़काए तो कहिए कि मोतबर उलमा है, उनके पास मैं रुजू करूंगा, उनके पास फतवा लूंगा और उनकी बात पर अमल करूंगा। हर आयरे गैरे को मत जमाइए और हर आयरे गैरे को मोतबर हरगिज मत समझिए। ये आदमी कैसे भी हो सकता है, जैसे मैंने बताया, हो सकता है, ऐन मुमकिन है कि जासूस हो, ऐन मुमकिन है कि सर फिरा हो, ऐन मुमकिन है कि मसला नहीं समझता हो, ऐन मुमकिन है कि सिर्फ जज्बाती नौजवान हो, है ना। तो मेरे दोस्तों, ये जो अलकायदा है, अब तारीख ट्रेस करते जाएंगे तो 1940 पर 5 सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद दुनिया में दो बड़ी बड़ी ताकतें नमूदार हुई, एक रशिया, दूसरा अमेरिका। रशिया और अमेरिका सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद बहुत बड़े मजबूत हुकूमतें मानी जाती हैं। अब हुआ ये कि अमेरिका पहला ऐसा मुल्क है जिसने न्यूक्लियर पावर को अपनाया, और ये न्यूक्लियर पावर जैसे अपनाया, इसने बास बस्तियों पर हमला किया। 1940 पर 9 में इसने हिरोशिमा नागासाकी में ऐसे बम डाले कि वहां के लोग आज भी बीमार पैदा होते हैं, है ना मेरे दोस्तों। ये बड़े मुल्कों का खेल है, वो लोग बम बनाते हैं, बना लिए बम, इस्तेमाल क्या करें, दो मुल्कों को लड़ाते हैं, लड़ लिए, आप लो, आप डालो उसके पर, उसके पीछे वो आता है, वो कहता है कि तुम डालो, दोनों बम टेस्ट करते हैं और मर को रहे हैं आम पब्लिक मेरे दोस्तों, और मिलिट्री लाखों करोड़ों का खर्चा करके मिलिट्री बना लेते हैं, है ना, मिलिट्री की उम्मत है, खामोश बैठे रहेगी मिलिट्री। लड़ाते हैं दो मुल्कों को, तीन मुल्कों को लड़ाते हैं, उसके बाद मिलिट्री से कहते हैं जाओ ट्रेनिंग ले लो। ये मिलिट्री जाते हैं और ये मिलिट्रियों के साथ मेरे दोस्त अमेरिका ने एक नया कॉन्सेप्ट ईजाद किया है, हॉलीवुड को इसने जोड़ दिया। किसे जोड़ दिया, मिलिट्री और किसे, जो है दोनों के दरमियान, किसके दरमियान, हॉलीवुड को जोड़ दिया। क्यों, आप हंसेंगे, यही हकीकत है। ये मिलिट्री जाके हमला करती है, फ्लाइट में बम डालती है, ये पूरा कैप्चर करते हैं और फिल्मों में दिखाते हैं, एक एक फिल्म के करोड़ों पैसे मिले जाते लिए जाते हैं, हॉलीवुड लेता है बाकायदा। मजा किस पर हमला हो रहा है, आम पब्लिक पर मेरे दोस्तों, मर को रहे, आम पब्लिक मर रही है। तो इसलिए मेरे दोस्तों ये हकीकत जानना जरूरी है। तो अमेरिका और रशिया, अमेरिका न्यूक्लियर पावर बनाया, हिरोशिमा नागासाकी में डाला और डालकर रशिया से बता दिया कि देखो मेरे पास न्यूक्लियर पावर है, मुझसे डरकर रहना। अब रशिया चंद दिनों के बाद उसने एक बम बनाया, बना के कजाकिस्तान में डाला, हजारों लोग मर गए। अब वो ये करके अमेरिका से कहने लगा, देख तू फकत नहीं है, मैं भी इस मैदान में हूं, तू फकत नहीं है, मैं भी इस मैदान में हूं। अब दोनों मुल्कों के जहन में बात आ गई कि दोनों न्यूक्लियर पावर के हैं, दोनों ताकतवर हैं, अगर लड़ लें तो पूरी दुनिया बर्बाद हो जाएगी, ये भी बर्बाद हो जाएंगे, वो भी बर्बाद हो जाएंगे, तो इसलिए बम बना के रख लिए, लड़े नहीं। लड़ने का टैक्टिक्स इन्होंने बदला लिया। 1940 पर 9 के बाद से 1980 पर 9 तक ये 40 साल की मुद्दत मेरे दोस्तों कोल्ड वॉर की लड़ाई रही। कोल्ड वॉर मतलब नरमी के साथ लड़ाई, अमेरिका एक दूसरे मुल्क को छेड़ेगा, अब वो मुल्क एक दूसरे मुल्क को छेड़ेगा, दो मुल्क लड़ लेंगे, रशिया के उस मुल्क का सपोर्ट करेगा, अब अमेरिका जाएगा इस मुल्क को सपोर्ट करेगा, ये उसे असलिहा देगा, वो उसे असलिहा देगा, ये अमेरिका और रशिया की लड़ाई है। लेकिन मर को रहे हैं क्यूबा, वियतनाम, नॉर्थ कोरिया, साउथ कोरिया, ये सब जिंदी मिसालें हैं मेरे दोस्तों, जिंदी मिसालें। हिंदुस्तान पाकिस्तान लड़ाते हैं, ये दोनों लड़ रहे हैं, ये इसे असलिहा मंगा रहा है, वो उसे असलिहा मंगा रहा है। इस तरीके से बेवकूफ बनाया जाता है मेरे दोस्तों। तो जब रशिया ने अपने
अकीदे अपने इल्हाद को फैलाना चाहा, है ना। अमेरिका मेरे दोस्तों कैपिटलिज्म है, ये तफसील में जाने का मौका नहीं है। ये जो रशिया है ये कम्युनलिज्म है। कम्युनलिज्म वो लोग हैं जो कहते हैं कि खुदा नहीं, आदमी मेहनत करे अपना उसके लिए है, और वो अपनी मेहनत किसी भी तरीके से करे, दूसरों को मार कर करे, जान से मार कर करे, जमीन पर काबिज हो जाए, अपना चलाएं, अपना ही हो, डोमिनेशन कायम करे। जो आदमी डोमिनेशन कायम करता है वही जी सकता है। मेरे दोस्तों ये कॉन्सेप्ट डार्विन थ्योरी से निकाला गया, जो कहता है ओनली द फिटेस्ट कैन सर्वाइव। उसका कायदा क्या है? ओनली द फिटेस्ट कैन सर्वाइव। जिसके पास ताकत है वही सर्वाइव कर सकता है, वही रह सकता है। जो कमजोर है वो मर जाएगा फिर मार दिया जाए, जो कमजोर है मर जाएगा फिर मार दिया जाए। और यही जालिम डार्विन है जिसने कहा कि जो बच्चे लंगड़े लूले कमजोर पैदा होते हैं उन्हें मां की गोद में मार दिया जाए, मां की गोद में ही मार दिया जाए, क्योंकि वो कमजोर हैं, दुनिया में जी नहीं सकते, बाद में तकलीफ क्यों पड़े, इसीलिए अभी मार दिया जाए। ऐसे कई बच्चों को मारा गया मेरे दोस्तों। तो ये डार्विन थ्योरी से मुख्तलिफ कॉन्सेप्ट निकले, और एक कॉन्सेप्ट है मेरे दोस्तों उसका, ये कम्युनलिज्म, जो खुदा का इनकार करते हैं, इल्हाद इनके सीनों में भरा हुआ होता है। तो ये आगे बढ़ा, दूसरे मुल्कों में अपने इल्हाद को ठोंसने की कोशिश किया। ये बातिल अकायद के लिए मेरे दोस्तों, बातिल अकायद है, इल्हाद है। वो कैपिटलिज्म कहता है उसके पास तिजारती सब कुछ है, दिन वीन बाद में सबसे पहले कमाओ, तिजारत कमाओ। ये बातिल अकीदे, कोई अकीदा है, कमाना का अकीदा है, लेकिन ये अकीदे के लिए मेरे दोस्तों इन्होंने सारी दुनिया को जला दिया, करोड़ों लोगों को मार दिया। मकसद ये था कि इन्हीं की चले, इन्हीं का अकीदा फैले। आप जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, सेकेंड वर्ल्ड वॉर देखते हैं मेरे दोस्तों, ये वार्स कॉन्सेप्ट्स के वार हैं। कम्युनलिज्म और कैपिटलिज्म की लड़ाई है, कहीं सेकुलरिज्म और सोशलिज्म की लड़ाई है, ये कॉन्सेप्ट्स की लड़ाई है मेरे दोस्तों। और इसके बदी कौन निकले? आम आवाम निकले। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में 6 लाख लोग मारे गए, और सेकेंड वर्ल्ड वॉर में 60 लाख लोग मारे गए। किस वजह से? कुछ भी नहीं, ये बातिल अकायद एक दूसरे साबित करना चाहते हैं बस। मेरे दोस्तों बातिल अकायद के लिए इतनी मेहनत, हमारे पास सही अकीदा है, सही अकीदा जानते हैं, सही इल्म है, इसके लिए हम मेहनत ना करें, इसे पेश ना करें, नहीं, ये खून के जरिए से नहीं, खून बहाते हुए नहीं, अमन के जरिए से, सही जिदाल करते हुए, सही मनहज के बुनियाद पर हमें अकीदा क्यों नहीं पेश करें मेरे दोस्तों? इनके इन वाकया से हमको इबरत मिलती है। बहरहाल ये रशिया और अमेरिका ये दो आपस में कोल्ड वॉर लड़ने लगे, ये फुलां को मदद करता है, फुलां इसे मदद करता है, ये असलहा सप्लाई करता है, ये मिलिट्री सप्लाई करता है, ये दोनों अपनी ताकत साबित करने के लिए सब कुछ किए। तो अमेरिका ने एक प्रोग्राम बनाया, उसे मालूम था कि अफगानिस्तान और कजाकिस्तान इस इलाके को अगर पकड़ लिया जाए तो यूएसएसआर को तोड़ दिया जा सकता है, रशिया की ताकत को तोड़ दिया जा सकता है। तो 1980 के आसपास अमेरिका ने बाकायदा जो मुजाहिदीन अफगानिस्तान में थे उन्हें छेड़ता है, और बाकायदा उन्हें कहा जाता है कि देखो ये इल्हाद फैलाने के लिए तुम्हारे बस्ती में आ रहे हैं, तुम इनके खिलाफ क्यों नहीं लड़ते? तो वहां जो कबाइल के लोग थे वो लोग उठे लड़े, और वो लोग काफी थे, ऐसे जंजू किस्म के लोग थे कि बड़ी आसानी से हरा सकते। लेकिन अमेरिका ने चाहा कि सारे मुस्लिम वर्ल्ड को इन्वॉल्व करें, और बाकायदा इसने अरबी ममालिक को दाखिल किया, सऊदी अरब को दाखिल किया, और उस जमाने में ये ऐलान किया गया कि मुल्क से सब निकले, वहां अफगानिस्तान में जिहाद हो रहा है, मुल्हिदीन के खिलाफ लड़ाई हो रही है। तो अमेरिका ने बाकायदा उस वक्त ऑफिशियल तौर पर सील मारकर जितने भी लोग इधर से लड़ने के लिए गए सबके लिए मुजाहिदीन का इस्तेमाल करता है, और अरब ममालिक से कहा जाता है कि तुम भी मुजाहिद कहें, और ये बहुत बड़ी तादाद गई, जबकि वहां जो तादाद थी काफी थी, लड़ सकते थे, ट्रेंड लोग थे, यहां के आवाम गई, बहुत बड़ी तादाद गई, और उधर जाके वो लड़े, और अल्लाह ताला ने जीत दी, और रशिया को उन्होंने तोड़ दिया, और 1980 पर 5 के आसपास लड़ाई जीत लेते हैं। और लड़ाई जीतने के बाद ये जो मुजाहिदीन जो अरब के गए थे ये समझ रहे थे कि अब हमारी इज्जत होगी, हमने वाकई लड़ाई लड़ी है, वाकई जीत हासिल की है। ये जब अपने मुल्क को वापस आए ये समझ रहे थे कि अवाम इनका इस्तकबाल करेगी, लोग इनका इस्तकबाल करेगी। लेकिन जब मुल्क में दाखिल हुए इनके इंतजार में मेरे दोस्तों जेल के सलाख खाने इंतजार कर रहे हैं। इंतजार में कौन है? जेल में, जो भी गए सबको जेल में डाल दिया गया, और ये कहा गया कि ये लोग मुजरिम हैं, जबकि चंद दिन पहले इन्हें मुजाहिद कहा गया, लेकिन अब क्या कहा जाता है? ये लोग टेररिस्ट हैं। असल मकसद ये था कि ये लोग जो गए जिहाद का मजा इन्होंने चख लिया, आज रशिया को इन्होंने तोड़ा है तो कल जरूर अमेरिका को तोड़ सकते हैं। तो अमेरिका ने दोबारा चाल चला, और ये जो मासूम लोग गए थे जिन्हें उठाकर इसने भेजा और वापस जब आए सबको जेल खानों में डाल के इन्हें बंद कर दिया, और बहुत सारे लोगों को खत्म कर दिया गया मेरे दोस्तों।
इस तरीके से अमेरिका चाहता था जिन्हें इस्तेमाल करके मारा गया उन्हें भी मार दिया जाए और उन्हें भी मार दिया जाए और एक पत्थर में दो फल गिरा लें। और इस एतबार से ये सोचकर अमेरिका ने किया। जब अरब मुजाहिदीन गए लड़कर वापस आए और जब देखे कि जेल खाने में डाला जा रहा है तो बाज लोग बचे और बाज लोग बचकर फिर अफगानिस्तान वापस चले गए। मेरे दोस्त इनमें से उसामा बिन लादेन एक आदमी है जो मोहम्मद बिन लादेन के फर्जंद थे। मोहम्मद बिन लादेन वो आदमी है जो सऊदी अरब के बहुत बड़े मालदारों में से शुमार किया जाता है। बल्कि सऊदी अरब के आप जितनी भी इमारतें देखते हैं सब यही ग्रुप बनती है और बहुत मालदार लोग हैं। कहा जाता है कि जब उसामा बिन लादेन की उम्र 10 साल की थी ये दुनिया के बहुत बड़े मालदारों में शुमार होते थे। उनके वालिद ने इतनी प्रॉपर्टीज 10 साल के बच्चे को दी कि सारी दुनिया के बड़े बड़े मालदारों में इनका शुमार होता था। आज भी इनकी जमीन है। आप मक्का में चले जाइए, मुज़दलिफा से पीछे निकलिए, मक्का में मेरे दोस्तों अगर किसी के पास 200-300 स्क्वायर फीट हो तो समझिए कि उसकी पीढ़ी खाएगी। अब ये साहब कि आप टनल से निकलिए बाहर, इस तरफ से पांच किलोमीटर पूरी जमीन खाली है और पूरी किसकी है? उसामा बिन लादेन की है। 5-5 किलोमीटर की जमीन है आयन सिटी मक्का में। तो तसव्वुर करेंगे कितने मालदार थे, उतने मालदार थे। अब ये नौजवान जब गया मुजाहिदीन के साथ लड़ा तो वहां के जो ग्रुप थे उन्होंने चाहा कि इस्तेमाल करें, वहां के चाहा के इनके माल को इस्तेमाल करें, बहुत सारा पैसा ला सकता है, हर चीज इसे इस्तेमाल करके कर सकते हैं। तो ये जो मुजाहिदीन अरब में आए थे वापस फलस्तीन अफगानिस्तान चले गए, चाहते थे कि दोबारा लड़ाई शुरू हो और ये जो इन्हें सलाख में डाले इसके पीछे अमरीका है, अब हमारा दुश्मन अमरीका है। ये कह के मेरे दोस्तों उधर लोग जमा हो गए। तीन शख्सियतें अहम, एक अब्दुल अज़्ज़ाम, एक उसामा बिन लादेन और एक अयमन ज़वाहिरी। ये तीन अहम शख्सियतें थी। इन तीनों ने मिलकर, बल्कि अयमन ज़वाहिरी से पहले अब्दुल अज़्ज़ाम और उसामा बिन लादेन, ये दो मिले हुए थे। और अब्दुल अज़्ज़ाम वो आदमी है जो पूरे अरब मुजाहिदीन के सरदार थे, और ये आलिम थे, फलस्तीन से इनका ताल्लुक था और ये उसूल फिक्र में इन्होंने एमफिल किया और उसूल फिक्र में ये पीएचडी हासिल किए और बहुत बड़े उलूम शरिया के माहिर थे। मेरे दोस्तों जहीन आदमी थे, सुलझे हुए जहन के आदमी थे। और ये उसामा बिन लादेन जो साहब थे ये शरिया आलिम नहीं थे, जाहिल आदमी थे। और उसके बाद इनकी पढ़ाई भी कोई मार्केटिंग फील्ड की पढ़ाई थी, उसमें इन्होंने बैचलर डिग्री हासिल की। ये कोई शरी आलिम नहीं थे, फतवे देने का हक इन्हें नहीं है, किसी के खिलाफ जिहाद का ऐलान करने का हक इनके पास नहीं है, क्योंकि शरी इल्म से गाफिल हैं, जाहिल आदमी हैं। कुरान की बाज़ आयतें जानते हैं, बाज़ अहादीस जानते हैं जो अरबी होने की वजह से खुद ब खुद जान ली जाती है ना। आलिम नहीं थे। यहां बात गौर करने की ही है कि अब्दुल्ला अज़्ज़ाम आलिम आदमी है, उसामा बिन लादेन आलिम नहीं है और अब्दुल्ला बिन अज़्ज़ाम पूरे मुजाहिदीन के सरदार हैं, है ना। तो ये लोगों को गाइड कर रहे थे। वापस मुजाहिदीन अफगानिस्तान में पहुंचे तो अब्दुल्ला बिन अज़्ज़ाम उन्हें गाइड कर रहे थे, उन्हें काबू में रख रहे थे, उन्हें बता रहे थे कि क्या करना है क्या नहीं करना है। अब ये वो जमाना था मेरे दोस्तों जब कोई कायदा नहीं था, जब कोई अलकायदा वकायदा कुछ नहीं था। ये मुजाहिदीन है एक जमाने में रिकग्नाइज लड़ रहे थे, अब वापस आए, अब अफगानिस्तान में है और अफगानिस्तान में मुनाफिकीन और इनके दरमियान लड़ाई हो रही, बस यही हो रहा था। उस वक्त अब्दुल्ला अल-अज़्ज़ाम सरदार बने हुए थे। लेकिन मेरे दोस्तों अचानक कहीं से चंद दिनों के बाद उसामा बिन लादेन और अब्दुल्ला बिन अज़्ज़ाम के दरमियान इख्तलाफात पड़ते हैं। अब्दुल्ला बिन अज़्ज़ाम कहते हैं कि फलां चीजें करनी नहीं है, फलां चीज जायज नहीं है, बेतहाशा खून बहाना जायज नहीं है, सबके लिए उसूल हैं, सबके लिए अहादीस हैं, सबके लिए कुयूद हैं। तो उसामा बिन लादेन नौजवान आदमी थे, उछल रहे थे, लेकिन अब्दुल्ला बिन अज़्ज़ाम उन्हें दबाए रखे थे। और उसके बाद उसामा बिन लादेन के ताल्लुकात अयमन ज़वाहिरी से शुरू हो जाते हैं। ये वाकया मेरे दोस्तों 2000 के पहले का है। अब ये तीन हैं सरदार, लोग अब्दुल्ला बिन अज़्ज़ाम को मानते हैं। अब उसामा बिन लादेन, अयमन ज़वाहिरी ये ऐसे आदमी हैं जिनका ताल्लुक मिस्र से था, ये पीएचडी डॉक्टर थे, शरई आलिम नहीं थे, बल्कि शरीयत का इल्म इन्हें दूर दूर से नहीं जानता। ये एक साहब हैं जो डॉक्टर का इल्म रखते हैं, डॉक्टरी करते हैं, पीएचडी डॉक्टर नहीं है, एमबीबीएस डॉक्टर है, है ना, फिजिशियन है। इन्हें और शरीयत से कोई ताल्लुक नहीं, शरीयत के आलिम नहीं है। लेकिन ये भी जमा हो गए और ये तीन मिलकर रहे थे। इतने में अब्दुल्ला अल-अज़्ज़ाम का कत्ल हो जाता है, कोई उन्हें कत्ल कर देता है। कौन कत्ल किया, मुख्तलिफ अक्वाल हैं, बाज़ लोग कहते हैं अमरीका, बाज़ लोग कहते हैं दूसरे लोग। बहरहाल इन्हें कत्ल कर दिया जाता है, इन्हें रास्ते से हटा लिया जाता है। अब जब 1999 आया तो अयमन ज़वाहिरी और उसामा बिन लादेन मिल बैठे और उस वक्त इन्होंने कायदा अलकायदा नामी एक तंजीम का ऐलान किया। अब अयमन ज़वाहिरी ये साहब जाहिल होने के साथ साथ बहुत जज्बाती थे और इन्होंने उसामा बिन लादेन को ये समझा दिया कि देखो कुफार चाहे जैसे ही भी सबको मार सकते हैं,
मेरे दोस्तों, इस्लाम के खिलाफ कौल है, किताब और सुन्नत के खिलाफ फतवा है। ये इन्होंने कहा उसामा बिन लादेन से कि आप देखिए, अमेरिका सबको मार रहा है, सबका खून बहा रहा है, किसी का भी खून बहा सकते हैं, काफिर का खून बहा सकते हैं, जरूरी नहीं कि उनके साथ मुआहदा हुआ हो या नहीं हुआ हो, किसी को भी खून कर सकते हैं। काफिर है तो मार दो, यहूदी है तो मार दो, ईसाई है तो मार दो, बच्चा हो बूढ़ा हो कुछ भी मतलब नहीं। जबकि मेरे दोस्तों, ये ऐसा फतवा है, इसे आप कुरान हदीस के सामने रखकर देखते हैं तो बिल्कुल मुखालफत नजर आता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक हदीस में कहते हैं, इंतलिकु बिल्लाही बिस्मिल्लाही व बिल्लाही व बिसुन्नति रसूलिल्लाह वला तक्तुलू शैखन फानियन वला तिफलन सगीरन वला इमरातन वला तगलू وَلَا تَغْلُوا ضُمُّوا غَنَائِمَكُمْ وَأَحْسِنُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ। ابو داؤد کی روایت ہے, بالکل صحیح روایت ہے میرے دوستو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں, اے لوگو, جب ایک وفد کو جمع کیے, انہیں لڑائی کے لیے بھیج رہے تھے, جہاد کے لیے بھیج رہے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہا کہ جاؤ لڑنے کے لیے, جاؤ اللہ کے نام پر, جاؤ سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم عمل کرتے ہوئے لڑو۔ یاد رکھو, بوڑھے لوگوں کو مارنا نہیں ہے, بچوں کو مارنا نہیں ہے, بچوں کو مارنا نہیں ہے, عورتوں کو مارنا نہیں ہے, بلکہ لڑائی ہو جائے تو احسان کے ساتھ لڑو۔ جہاں تلوار استعمال کرنا ہے وہاں استعمال کرو, جہاں ضرورت ہے وہاں استعمال کرو۔ ہر آدمی کو بے تحاشا مار کر گرانا یہ اسلام کا طریقہ نہیں ہے میرے دوستو۔ ہم نے خبیب بن عدی کے واقعے میں دیکھا, ان کے پاس ایک مستورہ تھا اور بچہ ان کے پاس آ گیا تھا, کافر بچہ تھا۔ اگر کافر بچے کو مارنا تھا تو خبیب کیا کرتے؟ خبیب مار کر نکل جاتے۔ لیکن خبیب کیا کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو یہ نہیں سکھایا ہے بچوں کو مارے, کافر بچہ ہے تو بھی مار سکتے ہیں, اسلام اسے حرام قرار دیتا ہے میرے دوستو۔ من قتل نفسا بغیر نفس کانما قتل الناس جميعا۔ یاد رکھ لیں, جو آدمی بے تحاشا بغیر کسی دلیل کے کسی کا خون بہاتا ہے تو یاد رکھ لیں اس نے ساری انسانیت کا قتل کر دیا۔ خون بہانا ناحق, اس کے خلاف میرے دوستو اسلام سے مضبوط کوئی دین نہیں ہے۔ خون کا بے تحاشا بہانا جائز نہیں ہے۔ اگر کوئی بہائے تو یاد رکھ لے یہ بہت بڑا گناہ ہے, بہت بڑا گناہ ہے۔ بے تحاشا کسی کا خون بہانا بہت بڑا گناہ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں یہ مومن اپنے ایمان میں رہتا ہے جب تک وہ خون نہیں کرتا۔ حرام خون کر لے اس کا ایمان ڈاوان ڈول ہے, اب گارنٹی نہیں کہاں جائے گا۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا, اگر کوئی آدمی ناحق قتل کرے اس کے لیے کیا ہے؟ خالدا مخلدا فیہا لعنت اللہ, اللہ کی لعنت اس پر ہے, اور جہنم ایک طویل مدت رہے گا اور اللہ کا غضب اس پر ہے, اللہ کی لعنت اس پر ہے اگر کسی نے ناحق خون بہایا۔ تو یہ قرآن ہے میرے دوستو, یہ حدیث ہے جو چیخ چیخ کر کہہ رہی ہے ناحق خون بہانا جائز نہیں۔ تو آج ہم دیکھ رہے ہیں ISIS کے نام سے جو خون بہایا جا رہا ہے, یاد رکھ لیجئے میرے دوستو, اسلام اور ان لوگوں سے کوئی تعلق نہیں۔ یہ جو بھی کرتے ہیں اسلام کے خلاف ہیں, اسلام اس کے برعکس تعلیم دیتا ہے۔ تو بتا یہ رہا تھا میرے دوستو, یہ ایمن زواہری ہیں جنہوں نے اسامہ بن لادن کو یہ سمجھا دیا, ان کے ذہن میں ڈالا۔ ایک جاہل دوسرے جاہل کو سمجھا رہا کہ خون بہانا جائز ہے, دیکھو کفار مار رہے ہیں, سب کو مارو بغیر کسی تمیز کے, بغیر کسی سپریشن کے, جو بھی ملے مارو انہیں۔ تو یہ فتویٰ اسامہ بن لادن کے ذہن میں ڈالا گیا۔ اس کے بعد القاعدہ کے نام سے ایک تنظیم کا اعلان ہوا۔ اس کے بعد 2000 میں دیکھتے ہیں میرے دوستو, ہر جگہ بم پھٹ رہے ہیں, نیروبی میں, الجزائر میں, اس کے بعد تونس میں, پاکستان میں, سعودی عرب میں, کویت میں, دبئی میں, اور اس کے بعد لندن میں, اور اس کے بعد دارالسلام میں۔ یہ مختلف صرف ایک سال میں مختلف جگہ بم پھڑے گئے اور بہت سارا خون بہایا گیا میرے دوستو۔ مرنے والے مسلمان بھی تھے, غیر مسلمان بھی تھے, اس میں معصوم لوگ تھے جو ایک ایمبیسی میں ٹھہر کر اپنے علاج کے لیے جانا چاہتے تھے, بم پھڑا گیا, سب کو مار دیا گیا میرے دوستو۔ اور سب کے پیچھے باقاعدہ جب بم پھوڑا جاتا ہے, یہ لوگ القاعدہ والے میڈیا میں آ کر کہتے ہیں کہ ہم اس لڑائی کو, یہ جو ہم کیے ہم قبول کرتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں میڈیا میں آ کے؟ یہ جو ہوا ہے, خون بہایا گیا ہے, اسے ہم قبول کرتے ہیں, ہم نے خون بہایا ہے۔ اس طریقے سے میرے دوستو یہ لوگ, جذباتی لوگ, جاہل لوگوں کے فتوے سن کر ایسے خون بہاتے ہوئے پھر رہے ہیں میرے دوستو۔ یاد رکھ لیجئے, یہی القاعدہ سے ISIS کی جماعت نکلی ہے جو بے تحاشا خون بہاتی ہے۔ آپ غور کرتے جائیں, پوری تاریخ پڑھتے جائیں, جہاں کہیں بھی مجاہدین, اس علاقے کے مجاہدین لڑ کر جیت جاتے ہیں, یہ دو جماعتوں میں سے ایک جماعت کودتی ہے اور مسئلہ جو بنا ہوا تھا اسے بگاڑ دیتی ہے۔ اب ان قریب آپ دیکھتے ہیں شام میں وہاں کے جو لڑائی لڑ رہے تھے اور وہ بشار اسد کے خلاف تک
तकरीबन हावी हो गए थे, लेकिन अचानक से दाइश आईएसएस वाले आए और ऐसा खून बहाया कि मामला जो बना उसे उन्होंने बिगाड़ दिया। अब यही हम माली में देखते हैं, तवारिका के साथ अमन कायम हो गया था, मुसलमानों के हाथ में बात आ गई थी, लेकिन ये जमात छलान लगाती है और बेतहाशा खून बहाती है और मामला जो बना हुआ था उसे बिगाड़ देती है। यही हुआ, तारीख उठाकर देखिए आप। तो ये लोग काम बिगाड़ते हैं, काम बनाते नहीं। बोस्निया में जाते हैं, वहां अमन कायम हो जाता है और हुकूमत से सिल्म में आ जाते हैं, अमन में आ जाते हैं, ये जाकर फितना डाल के फिर लड़ाते हैं और लड़खुन खराबा होता है और मुसलमान बेचारे मरते हैं और आम लोग मरते हैं। मकसद ये है कि फितना चलते रहे, ये सिलसिला जारी रहे। तो मेरे दोस्तों, इन तमाम चीजों को जहन में रखकर आप किताब और सुन्नत की तालीम देखेंगे और उसके बाद मेरे दोस्तों नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कहते हैं देखेंगे, तो हमको मालूम होता है कि ये अलकायदा हो या फिर आईएसएस हो, ऐसे लोग हैं जो जहालत पर मबनी हैं। और आप देखते हैं कि दोनों बड़े क्या हैं, दोनों सरीह जाहिल हैं और दोनों जहालत की बुनियाद पर फतवा देते हैं और उसके बाद ऐसे ऐसे दलील लाते हैं। बड़े उलमा के पास वो दलील नहीं चलती, जब उलमा ये दलील नहीं मानते तो फौरन ऊपर तोहमत लगाया जाता है कि ये बादशाह के आलिम है, ये दुनिया पसंद आलिम है, ये कहकर उन्हें हिटाया जाता है। मेरे दोस्तों, मैं हुज़ैफ़ा बिन यमान के शख्सियत को इस वजह से लाया क्योंकि उनकी शख्सियत से और ऐसी चीज़ों से गहरे ताल्लुकात हैं। हुज़ैफ़ा बिन यमान एक ऐसे सहाबी हैं मेरे दोस्तों जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हमेशा शर के ताल्लुक से पूछते थे और वो खुद कहते हैं, दूसरे साहब आते आकर खैर के ताल्लुक से पूछते, अल्लाह के रसूल खैर फुला फुला कैसे खैर हासिल करें, अच्छाई किस में है। लेकिन मैं एक ऐसा साहबी था, मैं नबी सासम के पास जाता तो सिर्फ शर के ताल्लुक से पूछता, फितनों के ताल्लुक से पूछता। एक मशहूर हदीस है जिसमें हुज़ैफ़ा बिन यमान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछते हैं, अल्लाह के रसूल आप देख रहे हैं कि हम अमन में है, खैर है चारों तरफ, ऐ अल्लाह के रसूल इस खैर के बाद कोई शर है, इस खैर के बाद कोई शर है? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि हाँ शर है। उसके बाद हुज़ैफ़ा बिन यमान पूछते हैं, ऐ अल्लाह के रसूल उस शर के बाद फिर खैर आएगा? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि हाँ आएगा, फीह दुखन तारीफ मिनहु व तुनकर, और उसके बाद जब खैर आएगा तो उसमें एक अजीब किस्म की कमजोरी होगी, अच्छाई का हुक्म दिया जाएगा, बुराई से रोका जाएगा। ये इसकी तफसीर मुख्तलिफ अक़वाल हैं, हम इसमें जाना नहीं चाहते। उसके बाद हुज़ैफ़ा बिन यमान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछते हैं, अल्लाह के रसूल ये शर के बाद फिर खैर आएगा, ये खैर के बाद फिर शर आएगा? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि हाँ इस खैर के बाद शर आएगा। और हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हु पूछते हैं, अल्लाह के रसूल अगर ये शर आ जाए तो हम कैसे रहें, ये शर आ जाए तो कैसे रहें, ये शर पसंद कैसे होंगे? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, वहुम बनू जिल्दतिना यतकल्लमून बिलुग़तिना, वो हम में से होंगे, ये जो शर फैलाने वाले होंगे चौथी मर्तबा, वो हम में से होंगे और हमारी जबान बात करेंगे। वो कैसे हैं? दुआतुन आला अबुआ बी जहन्नम, ये वो लोग हैं जहन्नम के दरवाजे पर ठहर कर लोगों को जहन्नम की तरफ बुलाएंगे। कौम यहतदून बिगैर हदीना, और ऐसे कौम होंगे जो मैंने जो रास्ता बताया उस रास्ते को छोड़कर चलेंगे। बड़ा फितना होगा। हुज़ैफ़ा बिन यमान पूछते हैं, अल्लाह के रसूल अगर ये फितना आ जाए तो करें क्या, फितना आ जाए तो करें क्या? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर इस्लाह नहीं कर सकते तो इन तमाम को छोड़ दो, ये फितने, ये जमातें, ये फिरके बाद में आए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने के बाद में आए। डिफॉल्ट दीन है ना, दीन में जमाते हैं लेकिन जमात में दीन नहीं है, दीन में फिरके पड़े हैं लेकिन फिरके में दीन नहीं है। तो अगर ये फिरकों के जरिए से फितना आम हो जाए, इन तमाम फिरकों को उठाकर फेंकें और डिफॉल्ट मजहब में आ जाए, वो क्या है? इस्लाम, किसी से जुड़े ना। मेरे दोस्त हुज़ैफ़ा बिन यमान एक ऐसे सहाबी हैं, जबकि बड़े बड़े सहाबा फितनों का दौर आया तो फंस गए, परेशान हुए बड़े बड़े सहाबा। आप देखते हैं उस्मान बिन अफ़ान कत्ल कर दिए गए फितने में आकर, अली रज़ियल्लाहु अन्हु फितने में पढ़कर समझ में नहीं आ रहा था कि कैसे टैकल करें, लेकिन अल्लाह ने उनकी मदद की, बहुत कुछ मसाले उन्होंने हल किया लेकिन फिर भी रह गए। तो बड़े बड़े मेरे दोस्तों सहाबा परेशान हो रहे थे, हुज़ैफ़ा बिन यमान एक ऐसे सहाबी हैं, इल्म होने की वजह से बड़े चैन सुकून से थे, बड़े आराम से थे, ये फितने में नहीं पड़े और सबसे हिटकर रहते थे और बाकायदा अपना काम जारी रखे, जिहादों में जाते, मारकों में जाते, अपना ईमान का सबूत देते, इन फिरकों में दाखिल नहीं होते। तो हुज़ैफ़ा बिन यमान मेरे दोस्तों सहाबी, और मैंने जो वाकयात आपको सुनाया दोनों का गहरा ताल्लुक है। फितनों के दौर में इस्लाम की तरफ लौटाएं, अहले इल्म की तरफ लौटाएं, इनसे फतवा पूछें, सही रास्ते पर चलें। अच्छा, तो मेरे दोस्तों मैं बता रहा था अलेक्जेंडर लिटविनिन को, ये ब्रिटिश पहुंचे, जैसे ही
लंदन पहुंचे, चंद दिनों के बाद उनकी मुलाकात करने के लिए वो पांच साथियों में से दो आते हैं। कौन पांच साथी? जो प्रिंस कॉन्फ्रेंस में बैठ के इनके साथ दे रहे थे, उसमें से दो साथी आते हैं और इनके साथ एक कप चाय पीने का मुतालबा करते हैं। और लिटविनिन को जानते हैं कि ये मेरे आदमी है, मेरे साथ इन्होंने मामला किया था, इनके साथ चाय पीते हैं और वो चाय पी के उसी शाम के फ्लाइट पकड़ के मॉस्को पहुंच जाते हैं मेरे दोस्तों। और शाम से लिटविनिन को बीमार पड़ जाते हैं, बीमारी इनके सारे जिस्म में फैल जाती है और दो हफ्ते में आदमी बिल्कुल लागिर, जिस्म के पूरे बाल गिर जाते हैं, चमड़ियां गोया कि इनकी उम्र 80 साल की है वैसी हो जाती है दो हफ्ते में। और दो हफ्ते के बाद जब मरने के करीब थे तो इनके खानदान वाले साथ हैं, उनके वालिद को बुलाते हैं और दूसरे लोगों से कहते हैं कि मैं वालिद साहब से आखिरी मरतबा एक बात करना चाहता हूं, लिहाजा आप सब बाहर चले जाएं। मशहूर आदमी थे, सारी ब्रिटिश हुकूमत इनके पीछे पड़ी हुई थी, ये क्या कहते हैं हर हरकत नोट कर रही थी, लेकिन अपने वालिद से कहा कि मैं आपसे बात करना चाहता हूं, इन सबको बाहर कर दिया जाए। और उनके वालिद जब करीब आए तो वालिद इनकी हालत देखकर, चूंकि ईसाई थे, हालत देखकर आगे बढ़ के इनके सीने में प्लस डालते हैं तो लिटविनिन को हाथ हिटाते हुए कहते हैं कि वालिद साहब इसकी जरूरत नहीं, वालिद साहब इसकी जरूरत नहीं, ये जान ले कि मैं कब का मुसलमान हो चुका हूं। कहते हैं कि मैं कब का मुसलमान हो चुका हूं, मैं कभी का मैंने शहादत कह दिया है, मैं मुसलमान हो चुका हूं। इसीलिए मेरे दोस्तों अलेक्जेंडर लिटविनिन को रहमतुल्लाह अलैह कहिए आप, बिल्कुल आपके लिए जायज। तो अलेक्जेंडर लिटविनिन को कहते हैं वाले साहब इसकी जरूरत नहीं, मैं मुसलमान हो चुका हूं, अगर मैं मर जाऊं तो मेरा दफन मुसलमानों के कब्रस्तान में करें आप, मुसलमानों के कब्रस्तान में करें। वालिद के होश और हवास नहीं रहते, लेकिन फिर भी इस हालत में कहते हैं कि बेटा जो तू भी करता है तेरे जहन को मैं जानता हूं, तू बहुत 40-50 साल है और वालिद साहब बचपन से जानते, बड़ा जहीन आदमी था, कैसे इसने तरक्की की जानते हैं। तो कहते हैं कि जो तू जिस रास्ते को इख्तियार कर ले बिल्कुल वो रास्ता सही होगा। ये कह के मेरे दोस्तों उस वक्त लिटविनिन को वफात पा जाते हैं। ये 2002 के आसपास 2007 का वाकया है, 2007 में ये लंदन के अंदर वफात पा जाते हैं, अपने इस्लाम का ऐलान करते हैं। उसके बाद एक दूसरा सीक्रेट जिसका मैं जिक्र किया अभी बता देता हूं जी। दूसरा सीक्रेट ये है कि ये जब वापस ब्रिटिश गए, वापस लंदन गए, तो अरब के बहुत सारे जासूस का जिक्र किए। उसमें मेरे दोस्तों ताज्जुब की बात यह है कि सबसे पहला जो जासूस है उसका नाम अयमन जवाहिरी है। कहता है कि अयमन जो जवाहिरी कौन, जो बिन लाडन को समझाया कि खून बहाना जरूरी है, बिन लाडन को बताया कि बम फोड़ना जरूरी है, कुफार का कत्ल जरूरी है, तो लिटविनिन को कहते हैं कि अयमन जवाहिरी हमारा आदमी है जो 30 साल से काम कर रहा है, रशियन गवर्नमेंट का आदमी है जो 30 साल से काम कर रहा है उधर, हमने उसे ट्रेन किया है, हमने उसे बताया है, ये मिस्री था लेकिन हमने कैसे उसे अचानक 1909/8 में अफगानिस्तान पहुंचाया हमसे पूछो, अचानक आदमी आया और बिन लाडन साहब उन पर भरोसा करने लगे। इसीलिए मैं कहता हूं अचानक आदमी आपके सामने आ जाए, अब अयमन जवाहिरी को देखेंगे ताजुब करेंगे कि ये आदमी जासूस है, 25 साल से जासूसियत कर रहा है और ये आदमी चाहता है कि इस्लाम का नाम बिगड़ जाए, चारों तरफ खून बहाने के लिए यही काम कर रहा है, मासूम लोगों के जहनों को यही बदला रहा है। तो मेरे दोस्तों इसीलिए याद रखिए, कोई ऐरा गैरा आपके सामने आके नए कॉन्सेप्ट मैं फुला हूं मैं ऐसा हूं कहे तो आप कहें कि सब कुछ सही है, लेकिन मैं अहले इल्म से रुजू करता हूं, अहले इल्म से मालूमात हासिल करता हूं, अहले इल्म की तरफ रुजू करें मेरे दोस्तों, जान ले कि इस्लामी दुश्मन हर रंग में है, आपके ईमान में डाका डालने के लिए हर किस्म से तैयार है, इसीलिए अहले इल्म की तरफ रुजू करना बहुत जरूरी है। हुज़ैफ़ा बिन यमान के वाकयात मैंने इसके साथ इस वजह से जोड़ दिया कि वो क्या कहते हैं, आखिरी जमान में फिरकों को छोड़ो, हर लोगों को छोड़ो, सही इस्लाम की तरफ लौटो, इस्लाम की तरफ आओ, अहले इल्म की तरफ आओ, इल्म के रास्ते पर आओ, ये हुज़ैफ़ा बिन यमान की वसीयत है और यही कहते थे अपनी जिंदगी खत्म होने तक। तो मेरे दोस्तों अयमन जवाहिरी ये 25 साल से रशियन जासूस था जो अलकायदा का आज क्या है, लीडर है। और ये कहने वाला कौन है, लिटविनिन को, जो कौन थे, बहुत बड़े जासूस खुद रशिया के अंदर थे, वो साहब आके बताते हैं कि ये जासूस है, ये जासूसियत कर रहा है। तो इसे आपको मालूम हो गया कि कैसे लोग हैं दुनिया में, इस्लाम का नाम कैसे बिगड़ाया जाता है, नाम लिया जाएगा जिहाद का, नाम लिया जाएगा हक का, लेकिन करेंगे क्या, इस्लाम के खिलाफ काम,
खून बहाएंगे, चाहते हैं कि इस्लाम का नाम बिगड़ जाए, सारी दुनिया मुसलमानों को कहे कि ये दहशतगर्द हैं, ये खून पसंद है, और जब सारी दुनिया नफरत करने लगती है तो ये मुसलमानों को चुन चुन कर काटते हैं, चुन चुन कर काटते हैं, और लोग कहते हैं कि हाँ इन्हें काटना चाहिए, हाँ इन्हें मारना चाहिए, हाँ ये फितना परस्त हैं, हाँ ये दहशतगर्द हैं। ये कहकर मेरे दोस्तों आम लोगों के दरमियान मुसलमान और इस्लाम का नाम बिगाड़ना चाहते हैं। इसीलिए चौकन्ना रहिए, जान लीजिए कि आप किस रास्ते में जा रहे हैं, किसका फतवा सुन रहे हैं और किसकी तशरीह सुन रहे हैं, किस मनहज पर चल रहे हैं। इसलिए मेरे दोस्तों अहलुस सुन्ना वल जमात मनहज सलफ सालहीन सबसे अमन का मनहज है, सबसे सही मनहज है। ये इल्म के बुनियाद पर रखा गया है, ये वो मनहज है जिसमें सहाबा थे, ये वो मनहज है जिसमें ताबईन थे, ये वो मनहज है तब ताबईन का मनहज है। ये लोग पूरे किताब व सुन्नत से अपनी बातें अख्ज करते हैं, इन्हीं के रास्ते पर चलना चाहिए। और ये वही लोग हैं जिनके ताल्लुक से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में कहा खैरु उम्मती करनी सुम्मा लजीना यलूनहुम सुम्मा लजीना यलूनहुम, सबसे बेहतरीन खैरुल करनी करनी है ना, खैरुल करनी उम्मती, सबसे बेहतरीन दौर मेरा दौर है, उसके बाद मेरे सहाबा का दौर है, उसके बाद ताबईन का दौर है। ये शुरू के तीन दौर के अलावा बात फितने का दौर है। मनहज जानना है तो ये दौर में आइए, सही रास्ता जानना है तो ये दौर में आइए, और सही अकीदा जानना है तो इस दौर में आइए। ये दौर में आपको दोनों मिसालें मिलेगी, फितनों की मिसालें भी मिलेगी, हक पसंद जो थे उनकी मिसालें मिलेंगी। इनसे इबरत हासिल कीजिए, इनके रास्ते को इख्तियार कीजिए। यही मनहज है मेरे दोस्तों सलफ सालहीन का मनहज, जो अमन का मनहज है। इस मनहज की तरफ रुजू कीजिए और हर अरे गैरे की बात आज के बाद से नहीं मानेंगे, चाहे कहने वाला अपनी दाढ़ी टखने तक बढ़ा रखा हो, है ना, सजदे कर करके माथा नहीं बल्कि पूरा मुंह काला हो गया हो, लेकिन याद रख लीजिए इस आदमी के बात मत मानिए। ये लोग वो हैं जो आपके ईमान में डाका डालना चाहते हैं, आपको इस्तेमाल करना चाहते हैं, आपके जरिए से इस्लाम का नाम बिगाड़ना चाहते हैं। होशियार रहिए और अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला हमारे ईमान की हिफाजत करें और इन फितनों से हमें बचा के रखें, ये खून खराबे से हमको बचा के रखें, अमन में रखें, और सही तालीम सही मनहज और सही चीज जानने की हमें तौफीक बख्शें। अक़ुल क़ौली हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह लि वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन मिन कुल्ली ज़म्बिन वख़ति फ़स्तग़फिरूह इन्नहु वल ग़फूरुर रहीम। كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون।